सब्जादार के करीब ही वाक़या प्लाट में प्लाजे की तमीर के लिए खुदाई की गई है और बारिश के बाद यहाँ पानी जमा हो जाता है। प्लाट में खड़े पानी में इलाके के बच्चे नहाते रहते हैं, हफ्ते के रोज भी। डूबनपुरा के दो बच्चे 13 साल रेहान और 10 साल दानिश इस प्लाट में नहाने के लिए आए और नहाते हुए गहरे पानी में डूब गए। अहले इलाका ने दोनों बच्चों को अपनी मदद आप के तहत निकाला। रेहान मौके पर ही दम तोड़ गया, जबकि दानिश को तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां वो भी जाँ बड़ ना हो सका। मकीनों का कहना है कि इन्होंने हुकाम से मुतअद्दिद बार यहां से पानी निकालने की दरख्वास्त की, लेकिन इनकी किसी ने नहीं सुनी। हमने बच्चे को काम पे भेजा, लेकिन बच्चे जो है मिलके जो उधर नहाने चले गए, तो उधर वो डूब गए। पानी का तालाब है, 12-13 फुट वो उसकी गहराई है। बेसमेंट के लिए वो खड्डा लगाया हुआ है, लेकिन वो बंद होना चाहिए। वहाँ पे मैं भी भाग भाग के गया तो बंदे तो वहाँ पे एक तीन खड़े थे, उन्होंने यहीं पे पड़े। वहाँ से मैंने भी छलांग मारा, मुझे तो नहीं मिला। तो वहाँ से चंगड़ आ गए थे मैंने उनको बोला ना यहाँ पे सीधा लैन बनाओ ना, ऐसे सीधा पानी के बीच में जाएंगे। वहाँ से लैन बनाया, वहाँ से एक मिल गया, फिर इधर से लैन बनाया, वहाँ से एक और मिल गया। जहां बाग होने वाले दोनों बच्चे एक ही मोहल्ले में रिहाइश पजीर थे। दानिश वालदैन का इकलौता सहारा था। मौत की खबर सुनते ही दानिश की वालदा की हालत गैर हो गई और वह धाड़े मार मार कर रोती रही। गमजदा माँ का कहना था कि इसके लाल ने रोज़ा रखा, नमाज पढ़ने गया और फिर वापस ना आया। रोजा रख के फिर नमाज पढ़ने गया, ये सो गई है तो नमाज पढ़ने के वापस ही नहीं आए। भाई से कुंडी लगा दी। किसी ने 7 बजे देखा, किसी ने 9 बजे बाहर के लड़कों के साथ ही बाहर निकल गया। तकरीबन 10:30 बजे ना एक लड़का आया, उन्होंने आके दरवाजा बजा के इनको कहा कि तुम्हारा बेटा ना पानी में गिर गया। मुतलका अदारों की लापरवाही, गफलत और अवाम से बेइतनाई बरतने वाले ना ख़त्म होने वाले सिलसिले ने शहर के दो और घरों के चिराग गुल कर दिए। कैमरामैन वाजिद अली के साथ वसीम रियाज, सिटी 42।